एक अधूरा प्रेम का किस्सा, बिंदु की याद। भाग 2। वक्त बीत चुका था। बिंदु के जाने के बाद उसके शब्द, उसकी मुस्कान और वो प्यारी सी आवाज काफी पीने चले। सब उसकी यादों में कहीं गहरे उतर चुके थे। दर्द था, पर वो उसे संभाल चुका था। एक दिन अचानक फिर बात शुरू हुई। न कॉल था, न मुलाकात, बस शब्दों के सहारे एक संवाद शुरू हुआ। बहुत कुछ अनकहा था उसके दिल में। बातें थोड़ी देर तक चली, फिर उसने हिम्मत जुटाकर कहा, इतना समय बीत गया, तुमने कभी पलट कर नहीं देखा, न कोई संदेश, न एक बार हाल पूछना। क्या सच में तुम्हें फर्क नहीं पड़ा? बिंदु ने धीमे से जवाब दिया, मुझे माफ करना, लेकिन मैं अपने पापा की इज्जत को बहुत मानती हूँ। वो जैसा कहते हैं मैं वही करती हूँ। मैं उनके खिलाफ नहीं जा सकती। उसका दिल जैसे एक बार फिर से चूर चूर हो गया। फिर भी उसने खुद को संभाला और कहा, ठीक है, शायद तुम्हारे लिए वही सही होगा जो तुम्हारे पापा ने तुम्हारे लिए तय किया है। तुम्हें उसी से शादी करनी चाहिए जो तुम्हारे घर वालों की पसंद है। मैं तुम्हारे लिए सिर्फ अच्छा ही सोच सकता हूँ। इतना कहते ही वह एक क्षण चुप रहा, फिर दिल की सबसे गहरी बात कहने लगा, लेकिन एक बात और कहना चाहता हूँ। अगर हो सके तो उस प्यार को, उस बीते वक्त को एक बुरे सपने की तरह भूल जाना। मानो वो एक कहानी थी जो अधूरी रह गई। और अगर तुम्हारे दिल में कहीं थोड़ी सी भी जगह हो, तो क्या हम सिर्फ एक अच्छे दोस्त बनकर रह सकते हैं? कोई अपेक्षा नहीं, कोई शिकायत नहीं, सिर्फ एक सच्ची दोस्ती। पर मैं जानता हूं ये फैसला सिर्फ तुम्हारा होगा। वो दिल से चाहता था कि बिंदु ये बात सुने, समझे और कुछ कहे, लेकिन इससे पहले कि बिंदु कुछ कहती, वो बिना जवाब दिए अचानक ऑफलाइन हो गई। उसने इंतजार किया, कुछ पल, कुछ घंटे, लेकिन बिंदु वापस नहीं आई। शायद उसने वो बात सुनी ही नहीं, या सुनी और अनसुनी कर दी। उस पल उसने जाना कि कुछ अधूरी कहानियां अधूरी ही रह जाती हैं, और कुछ रिश्ते शायद एक मुकाम तक ही लिखे होते हैं। बिंदु फिर कभी नहीं लौटी, लेकिन उस लड़के के दिल में उसकी यादें हमेशा के लिए जिंदा रहीं। उसे अब भी याद है वो दिन जब बिंदु ने कहा था, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। उसने उस एक पंक्ति को अपने जीवन की सबसे कोमल स्मृति की तरह सहेज कर रखा। शायद वो प्यार अधूरा था, लेकिन वही अधूरा प्यार उसकी जिंदगी की सबसे सच्ची और सबसे गहरी भावना बन गया। रविंद्र महतो, आध्यात्मिक केटो।